الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتدرون ما المفلس قالوا فيما من لا درهم له ولا متاع وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المفلس من الأمة يأتي يوم القيامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام لبے قلزم کو سعد دینے والے میرے قطروں کو گہرائی عطا کر ہے محرومِ بصیرت دل کی آنکھیں عطا کر ان کو بینائی عطا کر تخیر کو بلندی کی سند دے تفکر کو توانائی عطا کر آمین رب العالمین تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف و توصیف و بزرگی و بڑائی عزت و جلال شان و شوکت اس اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے لائق اور زیبا ہے جس کے فضل اور اس کے کرم سے میں اور آپ اس کے گھر میں جمع ہوئے ہیں وہی اللہ ہے جو ہمارے سانسوں کا مالک ہے ہمارے دل کی دھڑکنوں کا علم رکھتا ہے وہ اللہ جس کی حمد جس کی ثنا بیان کی جا رہی ہے یہ عظیم پاک پروردگار ہے برادران خود رب العالمین اپنے کلام مجید میں فر بیان کرتا ہے یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض اللہ اکبر وہ ابن آدم اگر میں اپنے انداز سے اس کو میں آپ لوگوں کے سامنے اس کی تفسیر کے ساتھ ساتھ اس کے انداز بیان کو بدلتے ہوئے ترجمہ کروں تو یوں ہوگا ہو ابن آدم تیری زبان تو گونگی ہو گئی تو خاموش ہو گیا زمین اور آسمان میں جتنی میری مخلوق ہے یہ سب کے سب میری تسبیح بیان کرتے ہیں اگر خاموش ہے تو بس تو ہے نہ شکرہ ہے تو بس تو ہے اللہ اپنی قدرت کو اس انداز سے فرمایا مَلِكُ الْمُلْكِ تُوتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَا جن بادشاہوں کا ڈر تمہارے دلوں میں ہے میں بادشاہوں کا بادشاہ ہوں میری مرضی میں جس کو چاہیں تخت و تاج نواز دوں اور میری مرضی میں جس سے چاہیں تخت و تاج چھین کے اسے ذلیل کر دوں یہ اللہ رب العالمین کی شان ہے برادرہ یہ اللہ کی عظیم تعریف ہے لوگوں اگر میری زبان کو نہ روکتے ہوئے بس حمد کو ہی بیان کرتے ہوئے آگے بڑھوں تو قسم ہے اس اللہ کی جس نے مجھے بولتی بھی زبان دیا ہے میں آج کے جمعہ کی بات تو نہیں کرتا بلکہ میری اور آپ تمام لوگوں کی ساری زندگی اس اللہ کی صرف حمد میں گزارنا چاہیں لوگوں ہماری عمریں چھوٹی پڑ جائیں گی
उस अल्लाह की तारीफ़ के अंदर कभी कोई दरार तक नहीं आ सकते। मैं उस अल्लाह रब्बुल आलमीन की हमद को इस बात पे रुक के आगे बढ़ना चाहता हूँ जिसका जिक्र भी खुद रब्बुल आलमीन ने किया, कहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन। बदहू दरुद सलाम की बारिशें नाजिल हों तमाम अंबिया कराम पर अलैहिस्सलाम, खुसूसन व बिलखसूस मेरे और आपके आखिर जमां अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अनगिनत लामहदूद दरुद सलाम हो। अल्लाहुम्मा सल्ल बारिक अलैहि। बिरादरान सलाम, वक्त को तूल ना देते हुए तकरीबन मस्जिद हाजा से कई मौजूआत पर बोलने के बारे में लोगों की दरख्वास्त आई, लेकिन मैंने उन्हीं दरख्वास्त में से एक मौजू को चुना। तकरीबन 8 या 9 या 7 उन अनावीन दिए गए, उनमें से एक उनवान पे मैं आप लोगों के सामने लपकुशाई करूँगा। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हक़ बोलने और हक़ सुनने की तौफीक दे, अल्लाह बोलने और सुनने के साथ साथ अमल की तौफीक नसीब फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। बिरादरान सलाम, अगर मेरा हाफिज़ा गलती ना करता हो ये अशार अल्लामा हली के हैं, कहा खबर हदीसों में जिसकी आकर वही ज़माना अबा रहा है, ज़मीं भी तहवर बदल रही है फलक भी आँखें दिखा रहा है। अल्लाह क्या कहा, खबर हदीसों में जिसकी आकर वही ज़माना अब आ रहा है, ज़मीं भी तहवर बदल रही है फलक भी आंखें दिखा रहा है, हुआ है भाई भाई का रहज़न हकीकी बेटी है माँ की दुश्मन, पिसर ने छोड़ा पिदर का दामन बहन को भाई सता रहा है। न बे सबब के सलाम करना न बे गरज के कलाम करना, बगैर रिश्वत न काम करना ये बात शैतान सिखा रहा है। और आखिर में क्या कहा, कहा खड़े हैं सफ में सब हाथ बांधे ख्यालों में सब हैं अपने अपने। क्या कहा, खड़े हैं सफ में सब हाथ बांधे ख्यालों में सब हैं अपने अपने, हर इमाम मस्जिद से कोई पूछे नमाज किसको पढ़ा रहा है। बिरादरान दौरे हाजिर में मुसलमानों के जो किरदार है उनमें से एक छोटे से नुक्ते को उठा के मैं आपके सामने एक हदीस की रोशनी में आपके सामने रखते हुए चलूं, उनवान आज के जुमा का यह है मुफलिस कौन है। अल्लाह अकबर। बिरादरान इस्लाम, अगर इसकी वजाहत करते चलूं तो याद रखें इतनी बड़ी जमात जो यहाँ बैठी हुई है इनमें से कोई भी ऐसा नहीं होगा जो मुफलिसों के जुमरे में आ सके। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अपने जानशीन साथियों के दरमियान एक सवाल किया, एक छोटी सी जमात बैठी हुई है उस जमात के दरमियान प्यारे नबी ने सवाल पूछा, सवाल क्या था, अतदरून अमल मुफलिस। बिरादरान ये जुमा का दिन है, यहाँ वक्त ज़ाया भी नहीं होना चाहिए, मैं और आप यहाँ जमा इसलिए नहीं हुए हैं कि जुमा बिरादरान एक रस्म है, नहा धो करके अच्छे कपड़े पहन के मस्जिद में जाएंगे, हमारे आलिम दीन हमारे सामने दीन की बात करेंगे, वो हम सुनेंगे जो दिल को पसंद आई उस पर हमारा दिल वाह कहेगा, उसके बाद हम वैसे की वैसे मस्जिद के बाहर निकल जाए, नहीं। जुमा का दिन बिरादरान हर आदमी का एक वर्कशॉप होता है, यह आने के बाद उनके दिलों को ढोया जाता है, उनकी जमीरों को झंझोड़ा जाता है, उन्हें बताया जाता है देखो ये मेरे और आपके अंदर ये गलाजत है, इसको इससे बाज आ जाएं, इससे रुक जाएं, वगरना याद रखें ये सांसों के बंधन है रब के हाथ में है, इसके रिश्ते कब टूटेंगे मालूम नहीं, इसके रिश्ते कब टूटेंगे मालूम नहीं, जब पछताने से पहले अभी आए हो, जो आवाज आपके कानों से टकरा रही है उन आवाजों को अपने दिलों तक पहुंचाओ, अपने दबागों तक लेकर के आओ और अमल की नीयत से यहां से उठो इंशाल्लाह। याद रखें उसी वक्त मेरा बोलना और आपका सुनना इंशाल्लाह कामयाब होगा। आगे चले, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानशीन साथियों से सवाल किया, सवाल भी कितना खूबसूरत, सवाल क्या था, अतदरून अमल मुफलिस, मेरे साहबा जानते हो पहचानते हो तुम्हें मुफलिस कौन है,
अल्लाहु अकबर, मेरे मुस्तफा के सामने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब भूखे बैठे हुए हैं, फिर भी मेरे नबी ने सवाल किया, बताओ तुम्हें गरीब कौन है, तुम्हें कंगाल कौन है, तुम्हें लुटा हुआ कौन है, क्या कहें, किसके बारे में बताएं बिरादरान। अल्लाह अकबर। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने खुद बयान करते हैं, इमाम बुखारी अपनी दूसरी किताब अल अदब अल मुफरद के अंदर इस बात को लेके आए, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने भूख से पेट निढाल हो चुका है, कमर झुकी हुई अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने की, जाके कहां बैठे हुए हैं, बाजार में बैठे हुए हैं, कोई देखने वाला मुझे देखे, मेरी भूख का उसको एहसास हो, मुझे ले जा करके खाना खिलाए, मैं बहुत भूखा हो चुका हूं। ऐसे सहाबा के दरमियान मेरे नबी का सवाल है, जरा बताओ मेरे सहाबा तुम्हें गरीब कौन है। अल्लाह अकबर। ऐसे सहाबा बैठे हुए हैं, हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अल्लाह के नबी करीम सल्लम के पास आए, ग़ज़वे खंदक का मौका है, अल्लाह के नबी करीम सल्लम के पास आए, आकर के प्यारे नबी करीम सल्लम के सामने खड़े हैं, अपने जुब्बे को उठाया, पैगंबर इस्लाम को इशारतन बताया, अल्लाह के नबी जरा मेरे पेट को तो देखो। अबू तलहा ने भूख की वजह से अपने पेट पे पत्थर बांध लिए। आज हम रात दिन शिकायतें करते हैं बिरादरान, रात दिन शिकायतें हमारे जबान पे चलती है, मौलाना फला जगह पे ऐसा चल रहा है, फला जगह पे वो चल रहा है, कभी जबान पे शुक्र तक नहीं आता। अबू तलहा के पेट पे पत्थर है, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके बताते हैं, अल्लाह के नबी जरा देखो तो सही, अबू तलहा ने भूख की वजह से अपने पेट पे पत्थर बांध लिया है। काबे के रब की कसम बिरादरान, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर को हटाई, अल्लाह के नबी अपनी चादर को हटाए, हटा करके कहा, अबू हुरैरा, अबू तलहा, इधर देख जरा, तेरे पेट पे एक पत्थर है, आमीना के बच्चे ने अपने पेट पे दो पत्थर बांधे हुए हैं। अल्लाह अकबर। फिर भी मेरे नबी का सवाल क्या है, बताओ मेरे साहबा तुम्हें गरीब कौन है, तुम्हें मुफलिस कौन है, तुम्हें लाचार कौन है, तुम्हें लुटा हुआ कौन है, तुम्हें बेबस कौन है, तुम्हें नातवा कौन है, तुम्हें कमजोर कौन है। बिरादरान इस्लाम, अजीजान गिरामी, खुद मेरे नबी करीम सल्लम के बारे में आता है, आगे मैं अपनी हदीस को आगे लेके चलूं, खुद अल्लाह के नबी करीम सल्लम के बारे में आता है, क्या हालात अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, चादर जो ओढ़ के बैठे हुए हैं उसमें तीन पैबंद लगे हुए हैं, तीन थिगड़े, अल्लाह अकबर, तीन पैबंद मेरे नबी के जिस्म पे जो चादर है, अल्लाह के नबी तीन पैबंद लगी हुई चादर ओढ़ के बैठे हुए हैं। एक अंसारी खातून आकर के बिरादरान एक चादर तोहफतन देती है, अल्लाह के नबी उस चादर को ओढ़, अल्लाह के नबी अंदर गए, अपनी पुरानी चादर को निकाला और नई चादर ओढ़ करके आए और उस चादर की तारीफ करने लगे। खुद मेरे नबी करीम सल्लम जिस चादर को ओढ़े हुए हैं उस चादर पे पैबंद लगे हुए हैं। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने देखा, कहा अल्लाह के नबी ये चादर मुझे दे दो या रसूलुल्लाह। अल्लाह अकबर। ये चादर मुझे दे दो अल्लाह के नबी। अल्लाह के नबी चादर उतारी, उतार करके अब्दुर्रहमान बिन औफ को दे दिया। साथियों ने कहा, अब्दुर्रहमान ये तूने बड़ा गलत काम किया, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो चादर थी वो फटी हुई थी, जगह जगह सुराख पड़े हुए थे, पैबंद लगे हुए थे, अल्लाह के नबी ऐसी चादर ओढ़े और ये चादर ओढ़ के इसकी तारीफ कर रहे हैं और तूने उस चादर को मांग ली। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा, वो मेरे दोस्तों तुम्हें क्या बताऊं, इस चादर को मैंने नुमाइश के तौर पर नहीं ली है, मैंने प्यारे नबी से चादर इसलिए मांगी है, अगर मेरा कफन जब हो तो इस चादर को मैं अपना कफन बना सकूं। अल्लाह अकबर। बिरादरान ये हालात हमारे सहाबा की है, अगर बताते चलूं तो लंबी फहरिस्त निकलेगी बिरादरान, बड़ी लंबी फहरिस्त निकलेगी अगर बताते हुए चले। आज अल्लाह का एहसान है बिरादरान, अल्लाह का फजल है लोगों, बिरादरान सब कुछ हमारे पास है फिर भी हम मुफलिसों के जाब्ते में जाके खड़े हुए हैं, सब कुछ है, हम कंगाली की शिकायत करते हुए नहीं थकते, सब कुछ हमारे पास है फिर भी हम गुर्बत को लोगों के सामने फैलाते हुए फैला करके रोते हुए नहीं थकते। बिरादरान इस्लाम, अजीजान गिरामी, अल्लाह के नबी ने ऐसे सहाबा के सामने सवाल किया जो सारी चीजों से खस्ता है, और सहाबा सुन के क्या जवाब दिया,
अल्लाह अकबर, मेरे माँ बाप कुर्बान। जवाब क्या दिया? फीमा मल्ला दिरहम लहु वला मता। हाथ उठा करके नहीं कहा, इमाम साहब ने ऐलान कर दिया, है कोई तुम में से गरीब बिरादरान, गरीब है कोई, गुरबा के लिए घर आए हुए हैं, हो सकता है कि सबसे पहले मैं अपना नाम लिखा दो उसमें। मौल साहब मेरा नाम लिखो जी, मैं जरा गरीब हूं। साहबा इकराम ने क्या कहा? अल्लाह के नबी, हम में गरीब वो है जिसके पास रुपया पैसा ना हो, मालो जर ना हो, जायदाद ना हो। अगर अपने अंदाज में समझाऊं, बैंक बैलेंस ना हो, जाती मकान ना हो, अच्छा लिबास ना हो। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यहां से गौर से सुनना बिरादरान, ऐसा ना हो कि मैं बोलते जाऊं और आप सुन के उसको भूल के निकल जाएं। किसी ने कहा बिल्कुल सच, वाज तो सुनते हैं लेकिन हम अमल करते नहीं, अगर अमल करते तो फिर ये दिन बुरे आते नहीं। अमल करेंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। बिरादरान इस्लाम, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, इन्नल मुफ्लिसा मिनल उम्मा, वो गुर्बत की शिकायत करने वालों गौर से सुनना, मेरे नबी ने फरमाया, मेरी उम्मत का गरीब आदमी वो है, अयति यौमल कियामा, वो कियामत के दिन अल्लाह बारगाह रब्बानी में आएगा, बिसलातिन नमाज को लेके आएगा, वो सियामिन रोजों को लेके आएगा, जकात को लेके आएगा, हज के नेकियां लेके आएगा। बड़े बड़े नेकियों के अंबार होंगे, दिलों पे हाथ रख के सोच के देखना बिरादरान। एक आदमी रब के पास भागता हुआ आएगा, आके कहेगा, या रब्बी कद शतम हाजा, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह के नबी ने फरमाया, नेकियों के अंबार लेके खड़ा हुआ है, नमाजों के नेकियां लेके खड़ा है, रोजे के नेकियां लेके खड़ा है, जकात के नेकियां लेकर के खड़ा है, हाजी साहब हज के नेकियां लेके खड़े हैं, माँ बाप की खिदमत के नेकियां लेके खड़ा है, उमरा के नेकियां लेके खड़ा है। बिरादरान इस्लाम, एक आदमी आएगा, आके कहेगा, या रब्बी कद शतम हाजा, और मेरे पाक परवरदिगारा, इसने मुझे गाली दी थी, अल्लाह कौन सा बड़ा जुल्म है, ये आज हमारी जबान का ओढ़ना बिछोना बना हुआ है। दोस्तों के दरमियान भी गालियां, भाई भाई के दरमियान गालियां, भाई बहनों के दरमियान गालियां, दिल पर बोझ उस वक्त महसूस होता है, एक बेटा है अम्मा को गाली देते हुए भी बुरा नहीं समझता, अल्लाहु अकबर, बाप को डांटते हुए बुरा नहीं समझता। बिरादरान इस्लाम, याद रखे, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन लोगों के सफों में लोग खड़े रहेंगे और एक बात ये कहेंगे, वो मेरे पाक परवरदिगारा, इसने मुझे गाली दी थी, थोड़ी देर के लिए रुक के सोच के देखना, अगर उन सफों में अगर हमारी माँ आ जाए तो क्या करोगे बिरादरान। रब्बुल आलमीन ने तो कुरान मजीद ने कहा, वला तकुल लहुमा उफ्फ वला तनहरहुमा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बनी इसराइल में फरमाया, वो मेरे बंदो, हम तुम्हारी जबान को उफ कहने की भी इजाजत नहीं देते, तुम तो गालियां बक के आ गए, ये मजलूमों के सफों में तुम्हारी मां खड़ी हुई है कोई जवाब? बिरादरान इस्लाम, अगर उन सफों में हमारी बहन आकर के खड़े हो जाए, है कोई जवाब? उन सफों में हमारे बड़े भाई आकर के खड़े हो जाएं, है कोई जवाब? उन सफों में हमारे बुजुर्ग आके खड़े हो जाएं, उन सफों में हमारे रिश्तेदार आके खड़े हो जाएं, है कोई जवाब? लोगों, अब भी वक्त है, अब भी वक्त है, यहां से अगर उठने का मौका मिले, अगर अल्लाह जिंदगी के सांसों का वक्त दे, यहां से घर जाने से पहले अपने उन साथियों के पास जाना जिससे हमने अपनी जबान से जुल्म किया था, सीधा वहां जाए, उससे माफी मांग ले। वरना याद रखे, अल्लाह के नबी के अंदाजे बयान जरा सुनना, प्यारे नबी करीम सल्लम भूखों को बिठाए हुए हैं, खल्लाशों को बिठाए हुए हैं, पेट पे पत्थर बंधे हुए हैं, बिलाल आई से बैठे हुए हैं, जिसके जिस्म पे चादर तक नहीं है, मेरे नबी समझाने के लिए इतना खूबसूरत सवाल किया, बताओ मेरे साहबा तुम में गरीब कौन है? साहबा ने कहा, ताकि अल्लाह साहबा भी जरा गौर कर सकते ना, ये कैसा सवाल है, हम लोग इस हाल में बैठे हुए हैं, मेरे नबी ऐसे सवाल कर रहे हैं। अल्लाह के नबी करीम सल्लम सवाल के बाद जवाब साहबा का लेने के बाद बताते हैं, नहीं मेरे साहबा,
नहीं मेरे सहाबा, मेरी उम्मत का गरीब आदमी वो है, लुटा हुआ वो है, कंगाल वो है, नेकियों के पहाड़ लेके आएगा। जबान की हिफाजत नहीं की थी उसने की नेकियां उसके माँ को दे दी गई। और एक बात कहूं, आज हमारी नजर में सबसे ज्यादा सस्ती चीज, बिलखुसूस मुसलमानों में सबसे ज्यादा सस्ती चीज, सबसे ज्यादा आसानी से बर्दाश्त करने वाली जात अगर कोई है तो हमारे घर की बीवी है। अरे हमने अपने घर की नौकरानी क्यों तो इज्जत की, सख्ती से कहेंगे तो वापस चले जाएगी, काम करने वाले मिलना मुश्किल हो गया है, लेकिन अपनी बीवी को कहते हुए हमारी जबान कभी नहीं थकती बिरादरान। जो बोलना है बोल लो, ये फ्री सिम है, इसको चार्ज किए बगैर तुम जितना इस्तेमाल करना चाहते हो कर सकते हो। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमाम बुखारी हदीस को अपनी किताब सही बुखारी किताबुल हज के अंदर लेके आते हैं, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा के मौके पर ऊंट की पीठ पर बैठे हुए हैं, सारे सहाबा इकराम के दरमियान फरमाते हैं, इत्तकुल्लाह फिन्निसा फइन्नकुम अखस्तुमुहुन बिअमानिल्लाह, वो मेरे सहाबा इन औरतों के मामले में तुम अल्लाह से डरते रहो। क्यों? क्योंकि तुमने इन औरतों को अल्लाह की अमानत में लेके आए हो। बिरादरान इस्लाम, अपनी जबान से गाली बक रहे हो, अपनी जबान पे से जुल्म कर रहे हो, कल कयामत का दिन होगा हमारी बीवी हमारे खिलाफ हमारे सामने सफा में आके खड़े हो जाए, ए मेरे मालिक ये वो जालिम है, जिंदगी का कोई वक्त ऐसा नहीं था जो मुझे डांटा नहीं करता था, गाली नहीं देता था, मेरे बाबा को नहीं बख्शा, मेरी माँ को नहीं बख्शा, मेरे रिश्तेदारों को नहीं बख्शा। लोगों को जवाब है, थोड़ा छोटा सा जुमला है बिरादरान, इसको लंबे अंदाज में लेकर के चलो, लंबे अंदाज में लेके चलो। बिरादरान इस्लाम, हर जगह हमारा जिस्म गुनाहों में छन्नी छन्नी हो गया है, अल्लाह रहम करे। एक बात बताते हुए आगे चलूं बिरादरान, मैंने कोशिश की इसको पढ़ेंगे, लेकिन एक हवाला, शेख अब्दुल्ला मदनी हफिज़हुल्लाह उनके दुरूस में मैं था, उस वक्त शेख अब्दुल्ला मदनी ने एक हदीस को पेश की, अल्लाहु अकबर कितनी खूबसूरत। बिरादरान जरा गौर करना, बयान करते हैं, एक मर्तबा हजरत अबू बकर और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला नु, ये वो जलील कद्र सहाबा हैं, एक हदीस बता के आगे बढ़ूं ताकि इनका मुकाम समझ में आ सके और ये बात आप लोगों के इल्म में बेहतरीन आ सके। बिरादरान इस्लाम, मेरी और आपकी माँ हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठी हुई हैं, बयान करते हैं वो अल्लाह के नबी, ये पूरा आसमान जो है सितारों से भरा हुआ है, सितारों से आसमान भरा हुआ है, इन सितारों के बराबर किसी के नेकियां हैं? अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मेरे उमर फारूक के नेकियां हैं। क्या कहा? वो मेरे उमर फारूक के नेकियां हैं। मेरी और आपकी मां ने सवाल किया, सवाल किस अंदाज से, अयना हसनाती अबा बकरिन, वो मेरे महबूब जरा बताओ आसमान के बराबर, आसमान के सितारों के बराबर उमर के नेकियां बयान कर दिया, इससे बड़ा पैमाना तो कोई और नहीं है, लेकिन मेरे बाबा अबू बकर के नेकियों के बारे में क्या ख्याल है? सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा नाम अबू बकर का लेती है और पैमाना आसमान का बनाती है, नाम अबू बकर का लेती है, तराजू आसमान का बनाती है। आयशा, आसमान में इतनी जगह नहीं है आयशा जहां मेरे अबू बकर के नेकियां रख सके। क्या मुकाम होगा फिर अबू बकर का? वो मुसलमानों गौर करना, इतना बड़ा मुकाम और कितना ज्यादा खौफ आखिरत का, मुफलिसी का, खल्लाशी का, बेबसी का, अपने रब के सामने जाके खड़े होने का। दुनिया के हजारों डर हमारे दिल में है, कभी उस रब का डर हमने अपने दिलों में लाया बिरादरान, वो वक्त आएगा तो क्या होगा? यकीनन आएगा वो दिन कि जब महशर बप्पा होगा, वहां ना बाप बेटे का ना बेटा बाप का होगा, वो दिन आएगा तो क्या होगा बिरादरान? बिरादरान मोहतरम, जरा इस हदीस से आप पता लगाएं, अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये दोनों के दरमियान एक मरतबा छोटी सी बहस हो गई। बहस इतनी तेज हुई
अबू बकर बहुत ज्यादा नाराज हो गए और बहुत सारी ज्यादा बातें उमर फारूक को सुना दिए। उमर बड़े सख्त मिजाज के थे, गर्म तबीयत के थे, बहुत ज्यादा नाराज भी हो गए और नजरों को नीचे झुकाया और खामोश खड़े हो गए। अबू बकर समझ गए, मैंने अपनी जबान से उमर के ऊपर बहुत बड़ा जुल्म किया है। गौर करना बिरादरान, गौर करना लोगों, मुफलिसी से बचना चाहते हो, रब के सामने कामयाब होना चाहते हो, अरे ये तो दुनिया है, कब खत्म होगी मालूम नहीं, हम यहां से उठेंगे भी या नहीं मालूम नहीं, मैं मेरे घर पहुंचूंगा भी या नहीं हुए भी मुझे मालूम नहीं। बिरादरान इस्लाम, ये मुख्तसर सी हमारी जिंदगी है, जरा गौर करना अबू बकर किस कदर डरा करते थे। बिरादरान इस्लाम, अबू बकर फौरन उमर फारूक से कहा, वो मेरे भाई मुझे माफ कर दे। अल्लाह अकबर, ये सेवा अपने अंदर पैदा करो, ये अखलाक अपने अंदर पैदा करो। बिरादरान, माफी मांगने में न शर्माओ, माफी मांगने में न शर्माओ, वगरना याद रखना रोते रोते आंखों के पास आंसुओं के नालियां बन जाएंगी, अल्लाह माफ नहीं करेगा, अल्लाह माफ नहीं करेगा। जिंदगी जब तक है फौरन माफी मांग लो। अबू बकर फौरन उमर का हाथ पकड़ के कहते, मेरे भाई मुझे माफ कर दे। उमर खामोश खड़े हुए हैं, जबान से कुछ जवाब नहीं दिया, खामोश है। उमर का हाथ हिला रहे हैं, खामोश है, दोनों मुंडे पकड़े और हिला रहे, कहते हैं माफ कर दे उमर, वरना तेरा भाई कल कियामत के दिन अल्लाह के सामने शर्मिंदा हो जाएगा। ये कहते हुए जारो कितार अबू बकर रोने लगे। उमर की जबान हरकत में आने के लिए तैयार नहीं है। उमर खामोश, फौरन दोनों हाथे छुड़ाए और अपने घर का रुख किया। अबू बकर पीछे हैं और उमर फारूक सामने हैं। पीछे अबू बकर बोल रहे हैं, मेरे भाई मुझे माफ कर दे, मुझे माफ कर दे। कभी हमने अपनी सगी मां से इतना माफी मांगी भी ना? दरहम अपने बड़े भाइयों से माफी मांगे। लोगों हमारी जमात है, अल्लाह बुरी नजर से बचाए, इतनी बड़ी जमात, हमारे दरमियान कभी इख्तलाफ हो गया, कभी हमने हाँ आगे बढ़कर हाथ बढ़ाया बिरादरान, माफ कर दीजिए मुझे, माफ कर दीजिए मुझे। बिरादरान इस्लाम, ये हर बहादुर का मिजाज नहीं होता, वो बुजदिल होता है जो माफी मांगने से शर्माता है। बिरादरान, उमर फारूक के पास अबू बकर बार बार बोल रहे हैं, रो रहे हैं, उमर आगे आगे, अबू बकर पीछे। उमर फारूक घर के अंदर गए, अपने दरवाजे को बंद कर दिया, सामने खड़े होकर रो रहे हैं, अबू बकर माफ कर दे, जिसकी इतनी ज्यादा नेकियां, जिसकी नेकियां आसमान बर्दाश्त ना कर सके, हमारी झोली में क्या है हमें मालूम तक नहीं बिरादरान, हम किस खाक में दफन होंगे बिरादरान, हम इसका एहसास भी नहीं है लोगों, फिर भी सीना तान के गुना का काम करते हैं। बिरादरान रो रहे हैं, दरवाजा बंद है, भागते हुए अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे। अल्लाह के नबी ने दूर से देखा, फौरन अबू बकर आए, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रो रहे हैं। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ के अबू बकर की पीठ को थपथपाने लगे, मेरे और आपके नबी की आंखों से आंसू जारी हैं, अल्लाह के नबी की आंखों से आंसू जारी हैं। अबू बकर के अंदाज गुफ्तगू जरा गौर करना, किस अंदाज में अबू बकर ने कहा, अल्लाह के नबी, अबू खहाफा की बेटी, अबू खहाफा के बेटे की ना खाक आलूद हो, मैंने मेरे भाई उमर पे जुल्म कर दिया। यहां जरा हमारे रवैयों को लेके आए, क्या करेंगे मौल साहब, जर्रा क्या की बोला, इतना नाराज हुआ देखो इन्हें, है ना, जर्रा बोला इतना नाराज हुआ। अबू बकर रो के कहते, अल्लाह के नबी, अबू खाफा के बेटे की ना खाकालूद हो, मैंने मेरे भाई पे जुल्म कर दिया, अल्लाह के नबी उससे बार बार माफी मांग रहा हूं, लेकिन वो माफ करने के लिए तैयार नहीं है। मैं मेरे रब से यही दुआ करता, अल्लाह मेरी जिंदगी में इतनी बरकत दे कि मेरा भाई मुझे माफ कर दे। अल्लाह अकबर। बिरादरान इस्लाम, अज़ीज़ाने गिरामी, गौर करना, सोचना ठंडे दिल से, अल्लाह के नबी दिलासा दे रहे हैं। उमर का गुस्सा ठंडा हुआ, दरवाजे को खोला, देखा कोई नहीं है, फौरन समझ गए अल्लाह के नबी के पास होंगे। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निकल पड़े, क्या देखते हैं, सारा मजमुआ है, उमर अबू बकर भी हैं, अल्लाह के नबी भी हैं। आकर के अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, अस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह,
हजरत उमर खुद बयान करते हैं अल्लाह के नबी ने अपने चेहरे को घुमा लिया। अल्लाह अकबर। उमर कहते हैं मुझे ऐसे लग रहा था अब जमीन फटेगी और मैं जमीन के अंदर दफन हो जाऊंगा। फिर मैं सामने आया, फिर मैंने सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह। अल्लाह के नबी ने चेहरे को घुमा लिया, फिर सामने आया, फिर सलाम किया अल्लाह के नबी की। मुझे पता नहीं कि प्यारे नबी ने क्या कहा जवाब में। अल्लाह के नबी ने फिर से चेहरे को हटाया, मेरे आंखों से आंसू जारी हो गए, मैं रोने लगा, कहने लगा अल्लाह के नबी, अल्लाह के कसम खा के कहता हूं मेरे भाई ने जैसे ही मुझसे माफी मांगी मेरी जबान बस जिक्र नहीं कर सकी, मेरे दिल से मैं कह रहा था अल्लाह मैंने मेरे भाई को माफ कर दिया, तू भी मेरे भाई को माफ कर दे। अल्लाह अकबर। यह अखलाक है हमारे सहाबा की। डर किस बात का? मैंने मेरी जबान से जुल्म किया मेरे भाई पर, कल अल्लाह पूछेगा तो क्या जवाब दूंगा। अल्लाह के नबी इस हदीस के अंदर यही बात समझा रहे हैं। बताओ मेरे साहबा तुम में गरीब कौन है? बिरादरानी सलाम अजीजानी गिरामी। और जरा आगे चलें, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चेहरे को उमर फारूक की तरफ किया। हजरत उमर बयान करते हैं मेरा कलेजा ऐसे लग रहा था पलट करके मेरे हलक में आ जाएगा। अल्लाह के नबी की आंखों में आंसू आए। अल्लाह के नबी ने दोनों मेरे मुंडों को पकड़ा और पकड़ के कहा उमर मेरे अबू बकर को तकलीफ ना दो। उमर क्या कहा? उमर मेरे अबू बकर को तकलीफ ना दो। उमर और उसके बाद क्या कहा? उमर जब सारा मक्का मेरी तकजीब कर रहा था मेरा अबू बकर मेरी तस्दीक कर रहा था, सारा मक्का मुझे मारने के इंतजार में था, अबू बकर अपना सीना तान के मेरे सामने खड़ा हुआ था, सारा मक्का मुझे पागल मजनून काहिन कह रहा था, मेरा सिद्दीक मुझे अमीन और सदीक अमीन और सादिक के तराने गा रहा था। उमर मेरे अबू बकर को गाली ना दो। उमर बिरादराने सलाम अजीजाने गिरामी, ये रही अखलाक सहाबा की, ये फिक्र थी अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस लंबी हदीस के अंदर यही फरमाया, प्यारे नबी ने सवाल किया बताओ मेरे साहबा तुम्हें गरीब कौन है? अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत का गरीब आदमी है, कयामत के दिन आएगा नमाज के नेकिया, रोजे के नेकिया, जकात के नेकिया, हज के नेकिया लेके आएगा, एक आदमी आके कहेगा अल्लाह इसने मुझे गाली दी थी मालिक, बिरादरान इतना बड़ा मजमा अपनी जबान से खुद सवाल करे, बिरादरान अबू बकर गाली तो दूर की बात, कुछ ऐसे जुमले कहे जिससे उमर के दिल को तकलीफ हुई, रो रो के माफी मांग रहे हैं, माफ कर दे मेरे भाई, माफ कर दे मेरे भाई, हमने हजारों गालियां अपने बहनों को दी हैं, हजारों गालियां अपने पड़ोसियों को दी हैं, हजारों गालियां हमारे हाथ के नीचे काम करने वाले हमारे मातहतीन को दिए हैं, हजारों गालियां, बुरा मत समझना मेरी बात पर, हजारों गालियां हमने अपने उलमा को दिए हैं, अपने उलमा को दिए हैं, हमारे मस्जिदों के इमामों को हजारों गालियां दी, हजारों गालियां हम अपने पड़ोसियों को दिए हैं, हजारों गालियां अपनी सगी बीवियों को दिए हैं। बिरादरान जाओ यहां से, यहां से जाने के बाद सबसे पहले उन लोगों से माफी मांग लेना, उन लोगों से माफी मांग लेना, हाथ उस वक्त तक पकड़ के रखना जब तक वो माफ ना कर दे, वरना याद रखना कल कयामत का दिन होगा अल्लाह हमारी जबान पे कुफर लगा देगा, यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम तुकल्लिमुना अयदीहिम वतशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। सूरह यासीन में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इतना सख्त दिन होगा, इतना सख्त दिन होगा, जबान पे कुफर लगी है, हाथ का जुल्म हाथ कहेगा, पैर का जुल्म पैर कहेगा, आंख का जुल्म आंख कहेगी, कान का जुल्म कान कहेगी। गौर करना अगर जबान अपना जुल्म बोलने लगे तो उस वक्त का मामला क्या होगा? यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, जमीन अपने ऊपर होने वाले करतूतों को बयान करेगी। गौर करना लोगों, अगर जब जमीन कहने लगे वो मेरे पाक परवरदिगार ये वो बदनसीब इंसान है मेरे ऊपर खड़े होकर अपनी मां को गाली दिया करता था, अल्लाह अल्लाह ये वो जमीन का हिस्सा है, ये नौजवान था इसने अपनी मां को अपने हाथों से मारा करता था परवरदिगार। वक्त बिल्कुल मुख्तसर, मेरा और दो मिनट का वक्त है बस,
25 तक का वक्त मिला। बिरादरान इस्लाम, बस इसी बात पर हदीस और भी लंबी है। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नबी ने फरमाया, एक आदमी आएगा कहेगा अल्लाह इसने गाली दी थी, दूसरा आदमी आके कहेगा या रब्बी कद ज़रब हाज़ा, अल्लाह इसने मुझे मारा था, मालिक इसके बाजों में बहुत ताकत थी, इसका खानदान बहुत बड़ा था, ये बहुत बड़ा नामवर इंसान था, अल्लाह इसने मुझे मारा था, मालिक या रब्बी अकलमा लहाजा, ए मेरे पाक परवरदिगार इसने मेरे माल को खाया था, मैं कमजोर आदमी था, इसने मेरे जमीनों पे कब्जा कर लिया, क्या करोगे वो जमीन के हिस्से लेके, क्या मैं बताऊं बिरादरान, अगर बताते चलूं तो और दो तीन जुमा गुजर जाएंगे। हमारी अखलाक इतनी कमजोर है, वो हमारे सहाबा थे बिरादरान, अपना सारा माल गैरों के हवाले कर देते, सारा माल गैरों के हवाले, किसी माल की हिर्स नहीं थी। आज हमारी हालत ऐसी है, मुख्तसर सा पेट हमारा, इस पेट के खातिर हम हजारों दौलत को अपने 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 अंडर में लेना चाहते हैं। अल्लाह पूछेगा तो क्या जवाब दोगे लोगों? एक आदमी आके कहेगा या रब्बी असफका दमा हाजा, अल्लाह इसने मेरे खून, बहुत सारे लोग मांगने के लिए खड़े रहेंगे, अल्लाह सारी नेकियां उठा उठा करके देगा। हाजी साहब के हज के नेकियां खत्म, रोजेदार के रोजे के नेकियां खत्म, जकात देने वाले के जकात के नेकियां खत्म, रात दिन सदका खैरात करने वाले के नेकियां खत्म, फिर भी मांगने वालों की खितार खड़ी हुई है। प्यारे नबी की आंखों से आंसू जारी हो गए, अल्लाह के नबी रोने लगे, अल्लाह के नबी रोते रोते कहते हैं इन्नल मुफ्लिसा मिनल उम्मा, जिस बात पे मेरे नबी के आंसू बहे हो, लोगों गौर करना वो बात कितनी वजनी होगी बिरादरान, कितनी वजनी होगी। आज का जुमा बस यही पैगाम है बिरादरान, अपने अमलों की फिक्र करो लोगों, अपने अमलों की फिक्र करो। अल्लाह के नबी रो रहे कहते हैं इन्नल मुफ्लिसा मिनल उम्मा, लोगों याद रखना मेरे नबी के नजर में गरीब वो नहीं है जिसका मकान ना हो, गरीब वो नहीं है जिसके सर पे छत ना हो, गरीब वो नहीं है जिसका बैंक बैलेंस ना हो, गरीब वो नहीं है जिसके तीन चार बिल्डिंग ना हो, मेरे नबी के नजर में वो गरीब है जिसकी जबान से दूसरा महफूज ना हो, मेरे नबी के नजर में गरीब वो है जो रिश्वत खोर और सूद खोर हो, मेरे नबी के नजर में गरीब वो है जो माँ बाप पे जुल्म करने वाला है, मेरे नबी के नजर में गरीब वो है जो बीवियों के ऊपर जुल्म करने वाला है, मेरे नबी के नजर में गरीब वो है जो ना किसी के उनको मारने वाला खून बहाने वाला है। क्यों? क्योंकि आखिरत के दिन इसकी सारी नेकियां छीन ली जाएंगी और सारे मजलूमों को बांट दिया जाएगा। बिरादरान इस्लाम, अजीजा ने गिरामी, गौर करना, गौर करना लोगों। आखिरी बात, उसके बाद अपनी बात को ख़त्म कर दूं। बिरादरान ने चंद रोज़ा हमारी ज़िंदगी, मालूम नहीं अपने कांधे से पूछ के देखे, इन कांधों ने कई लोगों के जनाजों को उठाया है, अपने हाथों से पूछ के देखे, ये हाथ कई लोगों को दफन किया है, क्या हमारा वक्त नहीं आएगा बिरादरान? क्या करोगे दुश्मनी लेकर? जाओ जाकर के माफ़ी मांग लो, हमारी जबान से जो जुल्म हुआ है उस पर माफी मांगो, हमारे हाथों से जो जुल्म हुआ है उस पर माफी मांगो, हमारे पेट में जो नाहक अनाज को हमने दाखिल किया है जाओ उसका हक अदा करो और उससे माफी मांगो। वगरना याद रखना, अल्लामा हली ने एक बयान किया, ए गाफिल मुस्लिम होश में आ, क्या दिल में है कुछ खौफ खुदा, क्या कहा? ए गाफिल मुस्लिम होश में आ, क्या दिल में है कुछ खौफ खुदा, जब तेरा जनाजा निकलेगा उस वक्त का आलम क्या होगा। अल्लाह से दुआ है अल्लाह सुभान व तआला मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह अमल की तौफीक दे, अल्लाह हमारी जबानों की हिफाजत फरमा, अल्लाह जिस पे हमने जुल्म किया है अल्लाह ताकत दे, अल्लाह हिम्मत दे परवरदिगार हम उससे जाके माफ़ी मांग सके, हर एक को भाई भाई बन के जीने की तौफीक दे, भाई भाई बन के जीने की तौफीक दे। अल्लाह तो हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, हमारे ज़ाहिरी गुनाहों को माफ़ कर दे, हमारे बातिनी गुनाहों को माफ़ कर दे, सगीरा गुनाहों को माफ़ कर दे, कबीरा गुनाहों को माफ़ कर दे। अल्लाह तू हमसे राज़ी हो जा परवरदिगार, तू हमसे राज़ी हो जा मालिक, अल्लाह तू हमसे राज़ी हो जा, जब तक दुनिया में ज़िंदा रख ईमान के साथ ज़िंदा रख, अल्लाह मौत भी दे तो ईमान वाली मौत नसीब फरमा, आमीन या रब्बल आलमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।